गुड मॉर्निंग, आई एम अनिल अग्रवाल, फॉर्मर चीफ मैनेजर पंजाब नेशनल बैंक. सो ए न्यूज आइटम अपीयर्ड इन सम फाइनेंशियल डेलीज टुडे दैट 2118 पब्लिक सेक्टर ब्रांचेस आइदर क्लोज्ड और मर्ज्ड ड्यूरिंग लास्ट फिस्कल ईयर. मैनी ऑफ यू हैव सेंड दिस न्यूज आइटम टू मी एंड इट सीम्स many of you are worried and want to know what is the implication of this. So in this video I will explain the concept. As you are aware that the merger took place in last 3 years. In 1 year Bank of Baroda got two banks merged into it, and then there were merger of some banks in Punjab National Bank, in Indian Bank, Canara Bank and Union Bank of India. Now, whenever merger takes place, what is the logic behind merger? The logic behind merger is consolidation. Consolidation means they have to consolidate the branches, those are located nearby. Say there is a branch of Punjab National Bank and there is another branch of Oriental Bank of Commerce on wall to wall or say at walking distance. So there is no sense in maintaining both the branches. So in such eventuality, what bank does is they merge both the branches into single entity. And this is called merger of a branch or closure of a branch. Now this license gets released. Now bank has freedom to utilize this license within the city at some other place. So what does this bank do is, say they close the nearby branch, they open another branch in the city where new business can come. So if we look at the news, this is about only data, the number of branches closed or merged. This data does not include how many new branches were opened against these branches. So the net fall in branches may not be 2118. Say 2118 branches closed or merged, the banks might have opened 1800, 1900, 2000 more branches. So the net effect may be the real number of branches might not have fallen by this number. This is one. Second, when we talk of merger of branches or closure of branches, that does not mean loss of business. No. Because business of one branch is shifted to another branch. So business is intact. Very rarely people leave the bank after merger. They become customer of the new brand name. So they continue to be customer of that bank. So the data 2118 does not directly imply reduction of vacancies or less manpower requirement. But yes, when merger takes place or closure takes place, some staff becomes surplus also. Say in one branch, say there are 40 people working. Another branch, say there are 20 people working. So total strength is 60 of these two branches. Once it is merged, they may not require 60 people. They may manage the business in 50 people. So 10 people will become surplus. They will be transferred to some other branch. And to that extent, the manpower requirement may come down. So how much will be the impact of manpower by virtue of this cannot be identified from such news. But yes, if some branches are closed, some branches are merged, it will definitely have impact on vacancies. But the major ingredient of number of vacancies is how many people are retiring. So every year number of people retiring is falling, and it will be very, very less after 2023. This I have covered in my previous videos. So number of vacancies are expected to decline year after year, and that trend is already visible. Last year vacancies were less than previous year. This year SBI junior associate vacancies are less than last year. So this trend may continue.
but focus on study. So I am putting self-study plan videos on daily basis. Watch those videos, follow those tips, use the three deadly weapons. A good mock test I have suggested, link is available in description and comment column. Take annual plan and be benefited. Then another thing I have given you is the current affairs source. Click the link, download the app, take 2021 plan, apply coupon code AA03, get 10% discount and use this current affair. Watch 10 videos daily from financial, economic and financial awareness playlist. Then maintaining good health is very important. So maintenance of good health, diet plays a role. So how diet is useful in maintenance of good health, I have placed a playlist in the description column. Watch all these videos, very nice videos. It will help you to build good health and to tide over this crisis. God bless you all. Ab yahi baatein hum Hindi mein karenge. Aaj ek news item aa gayi ki 2118 branches ya to band ho gayi hai ya merge ho gayi hai. Kafi logon mein chinta iske andar aani shuru ho gayi. Aur kafi logon ne mujhe message bhi bheje hain, to maine socha iske upar ek aapko pura perspective main de dun जिससे आपकी चिंता दूर हो जाए. पहली चीज़ यह है कि पिछले 3 सालों में कई बैंक मर्ज हुए. जैसे बैंक ऑफ बड़ौदा में कुछ बैंक मर्ज हुए, पंजाब नेशनल में मर्ज हुए, केनरा बैंक में मर्ज हुए, यूनियन बैंक में मर्ज हुए, इंडियन बैंक में मर्ज हुए, केनरा बैंक में मर्ज हुए. तो जब मर्जर ऑफ बैंक्स होता है तो उसके पीछे मुख्य कारण ये भी होता है कि हमें एक्सपेंसेस रिड्यूस करने हैं. अब मान लीजिए दो बैंक हैं जिनकी शाखाएं साथ साथ हैं, मान लो पंजाब नेशनल बैंक है साथ में ओबीसी की ब्रांच है और वॉकिंग डिस्टेंस पे है या वॉल टू वॉल है, तो दो ब्रांचें तो नहीं चलाएगा ना बैंक, उन दोनों ब्रांचों को मर्ज कर देगा. और जब ये मर्जर होता है तो इसको हम नेचुरली, इस मर्जर से एक ब्रांच कम हो गई, पहले संख्या दो ब्रांचें थी अब एक रह गई, तो वहाँ से जो नंबर ऑफ ब्रांचेज हैं वो जो क्लोज्ड में आ जाती है या मर्ज में आ जाती है. पर इसका मतलब ये नहीं है कि बिजनेस खत्म हो गया बैंक का. जो बिजनेस एक ब्रांच का था वो दूसरी ब्रांच में चला गया, बिजनेस उतना ही है, तो स्टाफ रिक्वायरमेंट रहेगी, नंबर कम हो गया. मगर ये जो नंबर कम हुआ वो भी रियल सेंस में कम नहीं हुआ, क्योंकि ये जो 2118 ब्रांचेस बंद हुई हैं या मर्ज हुई हैं, ये लाइसेंस रिलीज हो गए बैंक को. अब बैंक क्या कर सकता है, इसी लाइसेंस के अंदर उसी शहर में कोई और ब्रांच खोल सकता है. तो मान लो उन्होंने एक जगह पे दो ब्रांचें मर्ज की, एक लाइसेंस खाली हो गया, उस शहर के किसी और कॉलोनी में एक नई ब्रांच खोल लेंगे, वहाँ पर नया बिजनेस आना शुरू हो जाएगा. तो इन 2118 बैंकों के मर्ज होने से, ब्रांचेस के मर्ज होने से या क्लोज होने से, ये ज़रूरी नहीं है बिजनेस कम हो गया हो, बिजनेस इंटैक्ट रहता है. बहुत कम ही ऐसे कस्टमर होते हैं जो मर्जर के बाद उस बैंक को छोड़ देते हैं, वो कंटिन्यू रहते हैं नए ब्रांड नेम के साथ. पर स्टाफ पे कुछ असर आता है, ये नहीं हम कह सकते बिल्कुल नहीं आता. मान लो एक ब्रांच के अंदर 40 लोग काम कर रहे हैं और दूसरे बैंक की ब्रांच में 20 लोग काम कर रहे हैं, तो कुल स्टाफ कितना हुआ, 60. जब दोनों ब्रांचों को मर्ज कर देंगे तो हो सकता है ये 50 आदमी से काम चलिए, तो 10 आदमी सरप्लस हो गए, इन लोगों को दूसरी ब्रांचों में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा. जब दूसरी ब्रांचों में ट्रांसफ़र कर दिया तो जो रिक्तियाँ खाली थी वो इनसे भर गई, तो नया स्टाफ लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी. तो टू दैट एक्सटेंट जो स्टाफ की रिक्वायरमेंट है वो घटती है. जब भी मर्जर होता है, जब भी ब्रांचों की कंसोलिडेशन होती है, जब भी हेड ऑफिसेज बंद होंगे, दो हेड ऑफिस मिलके एक हेड ऑफिस बनेगा, तो नेचुरल है स्टाफ सरप्लस होगा और नई स्टाफ रिक्वायरमेंट घटेगी. पर जो बैंकों में नया स्टाफ चाहिए होता है वो मेनली कहाँ से चाहिए होता है, रिटायरमेंट के अगेंस्ट. अब हर साल रिटायरमेंट घट रही है, 2023 के बाद बहुत ही कम रह जाएगी रिटायरमेंट, तो इसलिए जो ट्रेंड रहेगा वैकेंसीज का वो घटता हुआ ट्रेंड ही रहेगा. आप देख भी रहे हैं पिछले साल से वैकेंसीज कम थी, इस साल स्टेट बैंक की वैकेंसीज कम आई हैं पिछले साल से, ये ट्रेंड कंटिन्यू रहेगा, वैकेंसी घटती ही जाएंगी. उसके कई कारण हैं, ये भी एक कारण हो सकता है, पर रियल इम्पैक्ट इसका कितना होगा, बहुत ज़्यादा नहीं होगा. रियल इम्पैक्ट है रिटायरमेंट का, रिटायरमेंट घटती जा रही है तो रिक्वायरमेंट घटती जा रही है, ग्रोथ भी कम है वो भी एक कारण है. अब क्लोजर ऑफ ब्रांचेज होंगी तो मतलब और प्रॉब्लम बढ़ गई उसमें, और
कई लोग यहीं से मिल गए सरप्लस, तो वो नए एम्प्लॉयज की जरूरत नहीं पड़ेगी। मगर इन सब चीज़ों के बावजूद आपको इस पर चिंता लगाने की बजाय अपनी पढ़ाई पर ध्यान देना चाहिए। इस चैनल पे हम रोज आपको सेल्फ स्टडी प्लान दे रहे हैं, उसको पढ़िए, उसको सुनिए और उस तरीके से पढ़ाई जारी रखिए। आपको एक अच्छा मॉक टेस्ट मैंने सजेस्ट किया है, उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, एनुअल प्लान ले लीजिए, आपको बहुत फ़ायदा होगा। करंट अफेयर का सोर्स बताया है, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, मॉक टेस्ट का भी लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट कॉलम में दे दिया, इसको इस्तेमाल करो, घबराओ मत। और करंट अफेयर का जब आप लिंक क्लिक करेंगे, एक ऐप पे पहुंचेंगे, उसको डाउनलोड कर लो, वहां से आप 2021 का प्लान ले लो, कूपन कोड 2000AA03 यूज़ कर लो, 10% डिस्काउंट मिल गया, उसको पढ़ना शुरू करो। मॉक टेस्ट के केस के अंदर जो मैंने लिंक दिया है उसको क्लिक करो, रजिस्ट्रेशन करो, एनुअल प्लान वहाँ से ले लो। बैंकिंग फाइनेंशियल इकोनॉमिक अवेयरनेस की मैंने वीडियोस के लिंक आपको दिए हैं, 10 वीडियो रोज की देखिए। फिर आज चारों तरफ सबसे बड़ी समस्या क्या है? अच्छी हेल्थ। लोग रोज बीमार पड़ रहे हैं, संख्या बढ़ती चली जा रही है, अच्छी हेल्थ मेंटेन करिए। खाने पीने के थ्रू भी हम अच्छी हेल्थ मेंटेन कर सकते हैं, डाइट के थ्रू, आहार के थ्रू। तो मैंने आपको एक अच्छी प्लेलिस्ट दी है, इसके अंदर लिंक दी है, जिसके अंदर वो वीडियोस हैं कि डाइट के थ्रू हम कैसे अपनी हेल्थ को इम्प्रूव कर सकते हैं। उन वीडियोस को देखिए, जो टिप्स उसमें बताई हैं अपने जीवन में ढालिए, उसको अपनी भी सेहत इम्प्रूव करिए, अपने दोस्तों को भी ये वीडियोस शेयर करिए, रिश्तेदारों को भी शेयर करिए, ताकि सबकी सेहत अच्छी रहे। सेहत को मेंटेन करिए, फोकस रखिए पढ़ाई पे, और जो खबरें आए उससे एकदम चिंतित मत होइए, विचलित मत होइए। गॉड ब्लेस यू ऑल।